हेलो फ्रेंड्स, आप सभी कैसे हैं? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी को मैं बेस्ट ऑफ लक करना चाहूंगा जो अभी एएलपी का एग्जाम कल से देने वाले हैं। बेस्ट ऑफ लक दोस्तों, अच्छे से एग्जाम देना और अच्छे रिजल्ट आना। पिछली क्लास में हमने आप सभी को जो है प्रॉफिट एंड लॉस के कुछ क्वेश्चन बताए थे कॉन्सेप्ट बेसिस पे, और अभी हम उसी कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाते हुए उसी कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और आगे बढ़ते जाएंगे। सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे और प्रॉफिट एंड लॉस को इजी वे में सॉल्व करते जाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन है, 4 क्वेश्चन इसमें है और 3 क्वेश्चन अगले पेज पे है। कुल टोटल 7 क्वेश्चन आप डिस्कस करेंगे, जिसमें सीखेंगे कि प्रॉफिट एंड लॉस और परसेंटेज में क्या रिलेशन है, परसेंटेज कितना महत्वपूर्ण है प्रॉफिट एंड लॉस के लिए, उसको भी देखेंगे। परसेंटेज हम लोग पढ़े हैं तो प्रॉफिट एंड लॉस इजी से करेंगे। जो अभी पहली बार देख रहे हैं इस वीडियो को, वो पहले परसेंटेज देख लें ताकि आप सभी को इजी समझ में आ जाए। ओके दोस्तों, पहला क्वेश्चन ये है कि एक कमीज को 4% और 5% लाभ पर बेचने पर लाभ का अंतर जो है 3 रुपए है। तदनुसार उस कमीज की लागत मूल्य बताइए और दोनों बिक्री मूल्य ज्ञात कीजिए। बिक्री मूल्य, दोनों बिक्री मूल्य, इसका मतलब यह है कि जो 4% और 5% पे लाभ पे बेचा गया है उसका जो है सेलिंग प्राइस क्या है वो ज्ञात करना है। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि 4% अगर बेनिफिट ले रहा है तो उसका सेलिंग प्राइस कितना होना चाहिए। हम लोग पिछली क्लास में देखे थे सीपी मतलब कास्ट प्राइस हम लोग हमेशा 100% मानते थे। तो सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा दोस्तों? पहले केस में हो जाएगा सेलिंग प्राइस 104 हो जाएगा, क्योंकि 4% लाभ ले रहा है तो 104 हो जाएगा। फिर दूसरे वाले केस में जो है सेलिंग प्राइस क्या होगा? 105 हो जाएगा। ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस कितना आपका आ रहा है? देखने से ही लग रहा है कि 1% का डिफरेंस है और ये रुपए में डिफरेंस दे रखा है 3 रुपए। ठीक है, तो 1% बराबर हो जाएगा 3 रुपया। ठीक, तो हमको निकालना है सबसे पहले कास्ट प्राइस। तो 100% बराबर कितना हो जाएगा? हम इन दोनों के साइड में जो है 100 का गुणा कर देंगे तो 100% निकल जाएगा। तो 100% हो जाएगा बराबर 300। ठीक है, तो ये 300 आ गया। अब हमको आगे निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहां पे हम देखेंगे पहले ऑप्शन में 300 नहीं है, दूसरे ऑप्शन में 300 नहीं है, तीसरे ऑप्शन में 300 है लेकिन चौथे ऑप्शन में नहीं है। तो हम यहां से टिक करके चले आएंगे। अगर 2 ऑप्शन में 300 दिया रहे तो फिर अगला देखेंगे कितना होगा। ठीक है, तो अब पहला सेलिंग प्राइस ज्ञात करेंगे, क्योंकि ये 4% पे बोल रहा है कि बिक्री मूल्य क्या होगा। ठीक है, तो पहले वाले के लिए हम ज्ञात करेंगे तो कितना हो जाएगा? यहां पे 100% बराबर 300 दिया है, तो 104% बराबर कितना हो जाएगा? इस तरह से निकाल लेंगे 300 बटे 100 बटे 104। ठीक है, यहाँ पे 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा और यहाँ 3 से मल्टीपल कर देंगे, आ जाएगा 4 3 12 और ये 3 एकम 3, 312 आ जाएगा। तो ये दूसरा वाला आंसर मैच कर गया। ऐसे ही दोस्तों तीसरा वाला ज्ञात करेंगे 105%। ठीक है, तो 105% कैसे निकालेंगे? यहाँ पे 300 बटे 100 इंटू 105, 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा और ये 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 3 5 15 और 3 एकम 3, तो ये आ जाएगा 315। ये तीसरा वाला आंसर आपका ओके क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन है, एक दुकानदार एक वस्तु 15% लाभ पर बेचता है। अगर उसने उसे 18 रुपए अधिक में बेचा होता तो लाभ 18% होता। ठीक है, तदनुसार उस वस्तु का लागत मूल्य कितना है? लागत मूल्य में इसका मतलब यह है कि कास्ट प्राइस उसने कितना लगाया था उस सामान को खरीदने के लिए। ठीक है, तो उसी को ज्ञात करना है। तो लागत मूल्य क्या है? कास्ट प्राइस, तो सीपी ज्ञात करना है। ठीक है, तो हम लोग हमेशा कास्ट प्राइस क्या मानते हैं? 100%। तो यहां पे कह रहा है कि
15% लाभ पर बेचता, ठीक है, तो 15% कितना हो जाएगा, 100 का 15% 15, और लाभ के बाद सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा 115%, ठीक है। और उसके बाद क्या होगा, अगर वह 18% लाभ पे बेचता, इसका मतलब यह है कि 118% पे बेचता, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना है 3% का। देखने से ही लग रहा है 3% का डिफरेंस है, तो यही 3% किसके बराबर है, ये 18 रुपए के बराबर है। तो यहाँ 3% बराबर 18 रुपए लिखेंगे, इस तरह से लिख सकते हैं 3% इक्वल टू 18। तो हमको ज्ञात करना है सीपी कॉस्ट प्राइस, तो 100%, ठीक है। तो 100% कितना हो जाएगा 18/3 इंटू 100, तो ये 3 छका 18, 600, ठीक है। तो ये कॉस्ट प्राइस आपका निकल गया, तो यहाँ पे आंसर आपका डी होगा। अगला क्वेश्चन है, एक पुस्तक विक्रेता ने एक पुस्तक 20% हानि पर बेची। यदि उसने वही पुस्तक 108 रुपए अधिक में बेची होती तो उसे 30% लाभ मिला होता। तदनुसार उस पुस्तक का लागत मूल्य ज्ञात करना है। 20% हानि पर बेची, अभी तक हमने पढ़ा कि दोनों तरफ लाभ हो रहा था, लेकिन अब क्या है, हानि हो रहा है। तो सबसे पहले हम कॉस्ट प्राइस मान लेंगे, तो कॉस्ट प्राइस कितना होगा 100 होता है, 100% मानते हैं। अब यहाँ पे 20% की हानि अगर हो रही है तो इसमें से 20% माइनस करेंगे, तो 20% माइनस करेंगे तो बचेगा कितना, ऐसे 20% इसका निकाल लेंगे, 20% निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे 20 रुपए आएगा, तो 20 रुपए इसमें से माइनस करेंगे तो 80 बचेगा, तो टोटल कितना हो जाएगा, तो 80%, ठीक है। फिर उसके बाद कह रहा है कि यहाँ पे 30% लाभ होता अगर वह 108 रुपए अधिक में बेचा होता, तो 30% लाभ होगा इसमें, तो कितना हो जाएगा 130%, ठीक है। तो इन दोनों का डिफरेंस देखेंगे कितना है, 80 और 130 में का डिफरेंस है 50, तो 50% ये किसके बराबर हो जाएगा 108 के, तो 50% यहाँ पे लिखेंगे 108, और ज्ञात करना है कॉस्ट प्राइस मतलब 100%, तो अगर हम दोनों तरफ 2 का गुणा कर देंगे तब भी ज्ञात हो जाएगा, और इस तरह से हम 100% भी निकाल सकते हैं। 108/50 इंटू 100, 50 गुना 100, और यहाँ पे 8 दूनी 16 और 2 1 2, 216 आपका आंसर ये आ गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कुछ वस्तुएं 5 रुपए में 6 के हिसाब से खरीदी गई, मतलब कितना खरीदा गया, और 6 रुपए के 5 के हिसाब से बेची गई, तो लाभ क्या होगा। तो यहाँ पे इसका मतलब सबसे पहले समझते हैं कि 6 के हिसाब से इसका मतलब क्या है, मतलब कि ये कि 6 वस्तुएं 5 रुपए में बेची गई हैं, और यहाँ 5 वस्तुएं 6 रुपए में बेची गई, यहाँ खरीदी गई हैं और यहाँ पे बेची गई। तो सबसे पहले दोस्तों हम ध्यान रखेंगे, जब से हम कहीं पे सामान लेने जाते हैं, दुकान पे खरीदने जाते हैं, तो पैसे पेड करने से पहले हम लोग सामान को कलेक्ट करते हैं, इकट्ठा करते हैं, तो वही चीज यहाँ पे अप्लाई करेंगे। सबसे पहले हम सामान को इकट्ठा करेंगे, कलेक्ट करेंगे, उसके बाद हम पैसे को देते हैं, तो उस हिसाब से पैसे को जो है राइट करेंगे यहाँ पे, उसके हिसाब से ही हम देखेंगे कि आगे कैसे सॉल्व होगा। तो सबसे पहले हम सामान मतलब वस्तु, फिर यहाँ पे रुपया, ठीक है, लिखेंगे। तो वस्तु क्या है, कितना पहले खरीदा गया था, तो कॉस्ट प्राइस मतलब यहाँ पे खरीदा गया, ठीक है, तो खरीदा गया कितना 6, कितने रुपए में 5 रुपए में। फिर सेलिंग किया गया, मतलब सीपी कॉस्ट प्राइस, सेलिंग प्राइस, तो सेलिंग कितना किया गया 5 वस्तु 6 रुपए में, ठीक। अब अगर हम इतना कर लिए हैं तो उसके बाद हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, और उसके सामने हम सीपी को इस तरह से लिखेंगे, इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो कितना हो जाएगा 25 हो जाएगा, और इसका मल्टीप्लाई यहाँ पे इस पे करेंगे तो ये 36 हो जाएगा। इन दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ पे अब ये कॉस्ट प्राइस है, तो मतलब ये कॉस्ट प्राइस होगा, और ये सीपी एसपी लिखा है तो ये एसपी मतलब सेलिंग प्राइस होगा,
तो देखने से ही लग रहा है कि कास्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस कितना है। तो कास्ट प्राइस अगर 25 है और सेलिंग प्राइस 36 है तो यहाँ पे बेनिफिट होगा, मतलब प्रॉफिट होगा। तो कितने का प्रॉफिट हो रहा है, देखने से प्रॉफिट 11 का हो रहा है। अब पूछ रहा है कि यहाँ पे ऑप्शन में दे रखा है 11 रुपए नहीं दिया है, यहाँ पे परसेंटेज में दिया है, तो हम लोग परसेंटेज ज्ञात करेंगे। तो किससे हम लोग परसेंटेज निकालते हैं, हमेशा कास्ट प्राइस पे परसेंटेज निकालते हैं। तो कास्ट प्राइस क्या है, ये 25 है, तो इसमें से इसका परसेंटेज निकालेंगे तो कितना हो जाएगा परसेंटेज, 11/25 इंटू 100, तो 25 चौका 100, 4 का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, 4 11 चौक 44, तो 44%। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति ने 34 में 8 की दर से संतरे खरीदे और 57 रुपए में 12 की दर से बेचा, तदनुसार 45 रुपए का लाभ कमाने के लिए उसने कुल कितने संतरे बेचे। ठीक है, तो ये दूसरे टाइप का क्वेश्चन है। तो इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जितनी वस्तु जो है खरीदी गई है उतनी ही वस्तु को बेचने में दिखाएंगे कि उतनी वस्तु को बेचने में कितना पैसा लगता है। ठीक है, फिर उसके बाद देखेंगे कि कितना प्रॉफिट हो रहा है, एक पे कितना प्रॉफिट हो रहा है, फिर उसके बाद हम लोग उतने रुपए के हिसाब से कितना सामान बेच रहे हैं उसको ज्ञात कर लेंगे इजीली। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे दे रखा है कि 8 वस्तुएं जो है कितने में खरीदा गया है, 34 रुपए में। ठीक, और 12 वस्तुएं बेचा कितने गया है, 57 रुपए में। ठीक है, तो यहां से हम निकाल लेंगे कि एक वस्तु कितने का बेचा गया होगा, 57 बटे यहाँ पे एक वस्तु जो है 57/12 रुपए में बेचा गया होगा। तो इस तरह से 8 वस्तु कितने का बेचा गया होगा, 57/12 इंटू 8। तो यहाँ पे डिवाइड करेंगे, 4 दूनी 8, 4 तें 12, 3 एकम 3, 3 9 27, 19 दूना 38। ठीक है, तो यहाँ पे 8 वस्तु बेची गई 38 रुपए में, यहाँ पे 8 वस्तु खरीदी गई थी 34 रुपए में। ठीक है, तो दोनों को देखेंगे यहाँ पे कि क्या डिफरेंस हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे 34 का खरीदा गया और 38 का बेचा गया, तो देखने से ही पता चल रहा है कि 4 रुपए का बेनिफिट हो रहा है, तो यहाँ पे 4 रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। देखने से लग रहा है कि 8 वस्तुएं जो है 4 रुपए के प्रॉफिट पे, 4 रुपए प्रॉफिट हो रहा है कितने वस्तु पे, 8 वस्तु पे। इस तरह से लिखेंगे, 4 वस्तु 8 वस्तु 8 रुपए, 4 रुपए का प्रॉफिट हो रहा है 8 वस्तु पे। तो 1 रुपए पे कितना आर्टिकल्स या वस्तु जो है बेचा जाएगा, यहाँ पे 2 वस्तु। ठीक है, आर्टिकल्स 2 आर्टिकल्स बेचे गए या वस्तु बेचे गए। अब पूछ रहा है कि 45 रुपए के लाभ पर कमाने के लिए कितने संतरे बेचे गए। ठीक है, तो यहाँ पे हम 45 का अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ 45 रुपए आ जाएगा, 45 रुपए का लाभ, और यहाँ आर्टिकल्स भी आ जाएगा, कितना आर्टिकल्स या सामान या संतरा बेचा गया। तो इस तरह से ज्ञात कर लेंगे, 45 से कम 45 रुपए का लाभ हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ हो जाएगा 90 संतरे। तो आंसर आपका आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक लड़के ने 16 रुपए के 18 की दर से अंडे खरीदे और 20 रुपए के 22 की दर से बेचे, यदि उसका लाभ अथवा हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो ये उसी तरीके से क्वेश्चन है, हमने बता रखा है। चलिए आइए सॉल्व कर देते हैं, देखते हैं कितना आता है और क्या इसमें कुछ मिलता है नया। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखेंगे, हम लोग जैसे कोई भी सामान खरीदने जाते हैं सबसे पहले आर्टिकल्स इकट्ठा करते हैं, उसके बाद पैसा देते हैं। तो यहाँ पे वैसे लिखते हैं कितना सामान पहले लिया फिर पैसा दिया। तो सबसे पहले सामान को लिखेंगे, ठीक है, आर्टिकल, और फिर उसके बाद प्राइस या रुपया कितना दिया उसको लिख लेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले ये लिखेंगे, तो ये खरीदा गया, फिर ये सेलिंग किया गया, मतलब कास्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस। ठीक है, इस तरह से जो है यहाँ पे इस फॉर्मेट बना लेंगे। तो यहाँ 22 वस्तुएं जो है 20 रुपए में बेचा गया, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कराएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो देखेंगे
कितना आता है, 16 दूना 32, 2 16 दूना 32 और 3 35 आ गया। यहाँ पे 18 दूना 36। ठीक है, तो इस तरह से देखने में लग रहा है ये कास्ट प्राइस है, तो कास्ट प्राइस बराबर कितना हो गया 352 और ये सेलिंग प्राइस है 360। तो डिफरेंस कितने का आ रहा है, यहाँ पॉजिटिव आएगा क्योंकि ये बढ़ रहा है। तो इससे पॉजिटिव से ही पता चल रहा है कि प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, कितने का प्रॉफिट हो रहा है, 8 रुपए का। तो अब परसेंटेज प्रॉफिट निकालना है, तो हमेशा हम कास्ट प्राइस में परसेंटेज प्रॉफिट निकालते हैं या हानि मतलब लॉस निकालते हैं। तो इस तरह से हम निकाल लेंगे, परसेंटेज प्रॉफिट हो रहा है तो प्रॉफिट हो जाएगा यहाँ पे। तो 8/352 इंटू 100। ओके, तो यहाँ से हम कट करेंगे और देखेंगे कितना आता है। 8 एकम 8, 4 दूनी 8, 4 8 32 और यहाँ पे 4 8 32, फिर यहाँ पे 2 एकम 2, 2 चौका 8, 2 चौका 8। ओके, फिर 4 एकम 4, 4 एकम 4, ये 25 बार में चला जाएगा। तो यहाँ बचेगा 25/11। इसका मतलब ये होगा 11 दूना 22 और 3/11। तो ये आपका आंसर आ जाएगा 2 सही 11/3%। 2 सही 11/3%, ये ए पहला आंसर आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, एक कमीज को 15% लाभ और 17% लाभ पर बेचने से विक्रय मूल्य में 3 रुपए का अंतर है, तो कमीज का क्रय मूल्य क्या है, इसको ज्ञात करना है। तो कह रहा है 15% और 17% लाभ पर बेचने पर उसके डिफरेंट मनी में, यहाँ पर पैसे में कितना डिफरेंस आ रहा है, 3 रुपए का। तो यहां से हम लोग इसका डिफरेंस निकाल लेंगे, तो वो डिफरेंस इसके बराबर होगा। तो यहां से देखने से ही पता चल रहा है कितना डिफरेंस है, 15 और 17 में डिफरेंस 2% है। ठीक है, वही ये इसके बराबर होगा। या फिर इस तरह से करते हैं जैसे हम लोग बेसिक मेथड करते आ रहे हैं, कास्ट प्राइस हमेशा 100% मानते हैं, उसको मान लेंगे। फिर सेलिंग प्राइस देखेंगे कैसे कैसे कितना होता है। 15% प्रॉफिट ले रहा है तो सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा, फर्स्ट केस में 115% और दूसरे केस में क्या हो जाएगा 117%। इन दोनों का डिफरेंस देखेंगे तब भी 2% आएगा, जैसे हमने पहले बताया। तो यही 2% किसके बराबर है, 3 रुपए के बराबर है। अब 2% 3 रुपए के बराबर है, तो 100% कितने रुपए के बराबर हो जाएगा, यहां से हम निकाल लेंगे। तो 100% इक्वल टू हो जाएगा 3/2 इंटू 100। ठीक है, तो ये 2 से 2 कट जाएगा, 2 पंजे 10 और 5 3 15, 150 रुपया आ जाएगा। तो 150 कहाँ पे है, ये। ओके दोस्तों, इस तरह से इजिली फाइंड करेंगे बिना किसी फार्मूले के चक्कर में न रहिएगा, क्योंकि फार्मूला एग्जाम के टाइम पे गोल हो जाता है। ठीक है, तो एंजॉय करिए इस वीडियो को और इजिली फाइंड करिए। ओके दोस्तों, अगर आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, इसे सब्सक्राइब करना न भूलिए। आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो। सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन दबाएं ताकि जो वीडियो मैं नया बनाऊंगा वो आपको तुरंत मिले। ओके, इसे जितना ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को शेयर करेंगे। अगर आप सभी को किसी प्रकार का सुझाव है तो मुझे कमेंट लिख के बताइए, और आपके लिए क्या बेहतर है वो भी बताइए। आपके पास अगर कोई क्वेश्चंस है वो मुझे शेयर करिए मेरे ब्लॉग पे, मेरे फेसबुक पेज पे, या मुझे ईमेल कर सकते हैं। मेरा ईमेल डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप मुझे मेल कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चंस, किसी भी टाइप का क्वेश्चंस आपका जो कंपटीशन में आता है, ठीक है, मैं उसे आपको वीडियो बना के दूंगा। जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से प्राप्त हो। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।